अब 150 किलो रसमलाई हो जाए है? प्लीज हमें जाने दो प्रोफेसर शटलकॉक। और इतनी जल्दी में तुम जा कहाँ रहे हो इंस्पेक्टर? चाचा जी ने तुम्हें बताने से सख्त मना किया है। अच्छा अच्छा बताता हूँ। चाचा जी ने जुपिटर से एक स्पेशल मशीन मंगवाई है। साबू उसमें से स्टीम ले रहा है और उसकी साइज पहले से बड़ी हो रही है। अब तुम्हारी खैर नहीं शटलकॉक। अगर ये बड़ा हो गया तो मुझे छोड़ेगा नहीं। देखा, मैं बड़ा हो रहा हूँ, सबसे बड़ा। उड़ी बाबा। चाचा, तुमने मुझे धोखा दिया।